हेलो फ्रेंड्स, आज आप लोग को हम सीएनसी मशीन में जॉर्ज खोलना आप लोग को बताएंगे कि कैसे जॉर्ज खोला जाता है। दोस्तों देखिए, हमारा 21 इंच का चक्का है और ये हम स्पिंडल को लॉक कर दिया है और उसके बाद से हम जॉर्ज को खोल रहे हैं। दोस्तों देखिए, हमने जॉर्ज को ये लॉक करके खोल दिया है। किसी किसी मशीन में दोस्तों टूल लगा करके खोला जाता है, टूल के सहारे खोला जाता है, लेकिन हमारा मशीन में 21 इंच का चक्का है तो हमने स्पिंडल को लॉक कर दिया है और लॉक करने के बाद से जॉर्ज को खोल रहे हैं। दोस्तों देखिए कैसे हम खोल रहे हैं। देखिए एक जॉर्ज दोस्तों ये बहुत भारी है, 5 किलो का एक जॉर्ज है दोस्तों, बड़ा चक्का है, 21 इंच का है, तो इसलिए हम स्पिंडल लॉक करके और जॉर्ज को बाहर निकाल दिए। दोस्तों तीनों जॉर्ज को हम आसानी से बाहर निकाल दिए। उसके बाद से साफ होकर दूसरा जॉर्ज लगाएंगे। दोस्तों चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक